थी टू अनाउंस दिस इवेंट यू नो एंड वी हैड सम ऑफ द सेमीफाइनल्स सम द कंटेस्टेंट्स देयर तो एक झलक तो मुझे मिली गई थी उस दिन दे वर सो इंटेलिजेंट एंड दे वर ऑल एक्सट्रीमली अहेड ऑफ देयर इयर्स मतलब सम ऑफ देम आर 15 16 17 इयर्स ओल्ड बट देयर मैच्योरिटी लेवल्स आर वेरी हाई द इमोशनल क्वोशेंट आई थिंक इट्स बिसाइड्स ब्यूटी इट्स अबाउट द आई क्यू एंड द ई क्यू which is also very very high. So my expectations are also very high today for Mr. and Miss Teens, yeah, perfect women. I'm sure it's going to be amazing. Judge bhi karne wale hain aaj ki sabko? Well, I've just come to support them, encourage them, and wish them all the best and watch the show. Actually. So, kuch aapki taraf se kuch aap question karenge ya aapki taraf se kuch aapka input? Yeah, I might just ask them a few questions. Yeah, why not? It's always nice to ask questions to youngsters, you know, especially when they're teenagers and get such fresh. Interpretations of their ideas. Usually, we talk about if as a judge, how much responsibility is on the judge to judge? What kind of things are there, and what kind of judge karna padta hai aise shows? So, aajkal it's not just about the looks. We dekho, everybody's dressing up really well these days, smart and fit and all of that. But it's also about how responsible are they, how committed and sincere are they, how knowledgeable are they, how intelligent are they. एंड उनके बात करने का कॉन्फिडेंस कितना है हाउ एलोक्वेंट आर दे जिस भी भाषा में बात करें हिंदी इंग्लिश पंजाबी विच एवर लैंग्वेज मराठी दे शुड बी वेरी फ्लुएंट इन दैट लैंग्वेज एंड कॉन्फिडेंट मैं तो सिर्फ ये टिप्स मूजिन भी उनको दिए कि जस्ट कीप योर सेल्फ बिलीफ अपने आप में एक विश्वास रखिए एंड कीप योर कॉन्फिडेंस लेवल वेरी हाई क्योंकि जब आप नर्वस हो जाते हैं देन इवन द बेस्ट ऑफ द बेस्ट कंटेस्टेंट्स समटाइम्स लूज आउट सो द कॉन्फिडेंस लेवल मस्ट बी वेरी हाई दे शुड एंजॉय व्हाट दे आर डूइंग एक्चुअली जस्ट रिसेंटली माई सॉन्ग विच इज द जैज वर्जन ऑफ अजीत दास्ता है ये हैज जस्ट बीन रिलीज एंड बिफोर दैट रांझन फ्रॉम जी म्यूजिक ओरिजिनल्स हैज रिलीज अभी मैं अहमदाबाद जा रही हूँ फॉर अ शो on World Environment Day and the show is going to be held on the Sabarmati River side so I think hum mein se jitne bhi yahan pe hain responsible citizens hain I'm sure all of us are let's say no to plastic and let's love our environment and happy World Environment Day to everyone can you sing a song sure sure just yes. any request latest okay I'll sing the song in fact मैंने कंटेस्टेंट्स के लिए भी गाना गाया था एंड दे रियली लव इट माय सॉन्ग कॉल्ड वांना बी फ्री व्हिच टॉक्स अबाउट आवर एडिक्शन ऑफ सोशल मीडिया खुद से मिले हुए अरसा हुआ पता भी ना चला ये कैसे हुआ हम क्या से क्या है बन गए बिना संस्कार जिस्म बन गए इस कैद से मुझे आजाद करो yes we want to be free from the slavery of the addiction to our technology and social media. Use social media responsibly and sensibly. Great. Thank you. Thank you, Sivan. Thank you, Sivan. Tera bas mujhe jeene na de, jeene na de. Tera bas jeene na de. Are you ready for that? Are you ready? Yes. Going to be the talent tour, right? And that's going to be fantastic. Everybody's going to enjoy it. But right now, let me call. I'd like all of you to go back and get ready for the talent. Thank you so much. Thank you so much. Give a very big hand for all these young people. Come on, come on. Give them the power. You know, your applause is going to be like oxygen to all the young people. They're going to Oh.
अरे माँ अरे कॉन्टेस्ट हो रहा है, इट्स कॉल्ड द परफेक्ट मिस एंड मिस्टर टीन्स. सो आई सॉरी ठीक है ना बोला परफेक्ट मिस एंड मिस्टर टीन्स. दिस इज द कॉन्टेस्ट और इसमें टीनेजर्स भाग ले रहे हैं, हिस्सा ले रहे हैं. एंड वेल आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सम गुड टैलेंट, क्योंकि यंगस्टर्स में आजकल हमारे आप लोगों को सबको पता है कितने टैलेंटेड यंगस्टर्स हैं हमारे. एंड देर ऑल पहले तो क्या है कि लड़कियां भी इतना दे नेवर टू कम आउट विद द टैलेंट सो मच, बट नाउ गर्ल्स आर ऑल्सो फ्लाइंग हाई. सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू सीइंग सम ग्रेट टैलेंट, ग्रेट टीनेज टैलेंट गर्ल्स एज वेल एज बॉयज़. और ये मैगजीन भी है परफेक्ट वूमन के नाम से, मैगजीन इनकी पब्लिश होती है. सो आई एम अ गेस्ट टुडे एंड अभी मैं जाऊँगी अंदर, तब देखूँगी कि क्या माहौल है और एग्जैक्टली कितना अच्छा टैलेंट है. अब इनको कहना है नहीं, इट्स प्राउड मोमेंट फॉर अस. जैसे अलका जी यहाँ पर आए हैं वो भी टैलेंट जज करने के लिए, तो अंदर सबको मालूम पड़ गया, खड़बड़ी मच गई है. तो अभी देखते हैं अंदर जाके अलका जी क्या करते हैं. मैं क्या, मैं कुछ नहीं करूँगी, करना उनको है. मैं देखूँगी और इन्जॉय करना. क्या क्या होना चाहिए? देखिए टैलेंट कैन बी ऑफ एनी टाइप, आई मीन इट कैन बी ऑफ वेरियस. सिंगिंग टैलेंट होता है, डांसिंग टैलेंट होता है, एक्टिंग टैलेंट होता है, कॉमेडी का टैलेंट होता है, ड्रामा. सो अब क्या देखूँगी वो तो अंदर जाकर ही पता चलेगा, बट आई एम होपिंग टू सी अ वैरायटी ऑफ परफॉर्मेंसेज एंड वेरियस काइंड ऑफ टैलेंट एंड ऑल यंगस्टर्स. तो मुझे उसकी एक्साइटमेंट ज़्यादा है कि मैं टीनेजर्स को देखूँगी परफॉर्म करते हुए. ओके, कुछ आपकी कुछ ऐसी मेमोरीज रही है कभी, कुछ आपके टाइम की जब ऐसे इवेंट्स में जब आप कहीं आती हो या किसी फैशन शोज में जब आपको कुछ याद हो? समझे नहीं मैं क्या. नहीं, आपको कोई ऐसी कोई मेमोरीज है कोई आपके बीच किसी फैशन शो के साथ में या किसी इवेंट के साथ में जब आपको? मैं तो टीनेजर भी नहीं थी जब मैंने गाना शुरू किया. आई वॉज जस्ट अबाउट रेडियो पर गाने लगी थी व्हेन आई वॉज 5 years old. और 8-9 साल की उम्र में स्टेज पे गाने लगी थी. तो किन्नी जो तो मैं बाद में बनी हूँ. तो बचपन में बचपन से ही मेरा शुरू हो गया था गाना. और मेरे सारे जो टीन ईयर्स हैं वो स्टूडियोज़ में बीते हैं, बिकॉज बाय द टाइम आई वाज इन माय मिड टीन्स मैंने प्लेबैक सिंगिंग शुरू कर दी थी. तो मैं स्टूडियोज़ में ही बड़ी हुई हूँ जिसे कहते हैं. तो बस मेरा सफ़र ऐसे ही बीता है, माय एंटायर टीनेज डेज. जैसे बाकी टीनेजर्स पार्टी करते हैं, घूमने जाते हैं, पिकनिक्स करते हैं, मस्ती करते हैं, मैं कुछ नहीं करती थी, मैं सिर्फ गाती थी बस. ओके, लास्टली क्या क्या बोलना देना चाहेंगे आप लोग जो कंटेस्टेंट हैं जो आए हुए हैं, अलका जी आप और रूबा या? मैं इन दोनों को मुबारकबाद देना चाहूँगी और क्रेडिट देना चाहूँगी कि ये लोग इतना सपोर्ट कर रहे हैं टीनेजर्स को अपना टैलेंट बाहर शोकेस करने में. और I also wish all the contestants all the very best and may the best person win, may the best talent win. God bless them and God bless both of you. Thank you. Hello Alka ma'am, what will you tell about your upcoming projects? Upcoming projects? Yeah. There are some concerts, there are some songs, film songs, there are some reality shows, there are a whole lot of things. Aajkal जो सिंगिंग है वो सब एक ही चीज़ में सीमित नहीं है कि आप सिर्फ स्टूडियो में जाके रिकॉर्डिंग करो. देयर लॉट ऑफ एवेन्यूज विच इज़ ओपन अप. यूट्यूब पे आप देखते हैं सिंगल्स डाल रहे हैं लोग, एल्बम्स कर रहे हैं. तो मेरी भी कुछ प्लानिंग है ऑन दोज लाइंस, बट आई डोंट वांट टॉक अबाउट इट राइट नाउ. आप खुद आपको समझ सुनाई देगा और दिखाई देगा. ओके, थैंक यू. Hold, ma'am, hold.
क्योंकि मैं भी बचपन से इस तरह के पेजेंट्स में हिस्सा ले चुकी हूँ, इसलिए मुझे पता है कि कंटेस्टेंट्स जो होते हैं वो जो बैक स्टेज जो एक फीलिंग होती है ना, आई हैव गॉन थ्रू द फीलिंग, सो इट्स अमेजिंग. और अब मैं वही जज करने वाली हूँ, सो आई एम सो एक्साइटेड. मेरे लिए तो खैर ये माय फर्स्ट एक्सपीरियंस एंड आई एम रियली एक्साइटेड एंड नर्वस टू. आई मीन बिकॉज वहाँ पे इतने सारे लोग आएंगे, उनकी अलग एक्सपेक्टेशंस हैं, वो भी नर्वस है. पहले ये होस्ट करते थे, अभी जज करेंगे. तो मेरे लिए बहुत एक्साइटमेंट है इनके लिए, ऑफकोर्स, क्योंकि मैंने हमेशा देखा है, नो डाउट इनका स्टाइल स्टेटमेंट अच्छा. और जो टीन्स हैं ना, ये बच्चे टेलीविजन इंडस्ट्री से ज़्यादा जुड़े रहते हैं. अगर आप देखेंगे तो बिकॉज दे आर बोथ लाइक इक्वली कनेक्टेड टू बॉलीवुड एज वेल एज द टेलीविजन इंडस्ट्री, एंड टेलीविजन इंडस्ट्री टुडे इज़ अ वास्ट इंडस्ट्री. तो इस तरीके से दे इनफैक्ट बिन अभी आप काफ़ी लोगों से मिलो कि हमारी जो ब्रांड एम्बेसडर है रोशनी वाले, शी इज़ कम अप फ्रॉम टेलीविजन इंडस्ट्री. देन आरशी खान, इवन शी इज़ अ पार्ट ऑफ इट, इवन शी इज़ फ्रॉम अ टेलीविजन इंडस्ट्री. तो बहुत अच्छा लगता है जब हर जगह से, बॉलीवुड से, टॉलीवुड से एंड टेलीविजन इंडस्ट्री से लोग आते हैं एंड आर्टिस्ट कम टू प्रमोट दी टीन्स. सवाल अगर आपने कुछ लिस्ट बना के रखी है तो बिल्कुल. हाँ, लेकिन देयर इज ऑलवेज अ लिस्ट. मुझे तो जो सवाल पूछे गए थे वो मैं पूछ सकती हूँ बिल्कुल. नहीं, टीन्स हैं, बच्चे छोटे हैं, हम लोगों ने उनको प्रेशराइज नहीं करना, पर उनको देखते हुए डेफिनेटली आज के बच्चे बहुत ज़्यादा स्मार्ट हैं, इंटेलिजेंट हैं, वेरी, तो उनके पास क्वेश्चंस का ऑलरेडी सेट इन. इनफैक्ट हर बच्चा हर सवाल के साथ रेडी है. आप कोई भी सवाल पूछो, किसी मोबाइल के बारे में पूछो, टेक्नोलॉजी या एजुकेशन, दे आर स्मार्ट. अपकमिंग प्रोजेक्ट्स, अभी मेरा लास्ट शो अभी ऑफर गया है, सो अभी मैं ब्रेक पे हूँ. अभी जस्ट परसों ही मैं 2-3 दिन पहले यूरोप से आई हूँ, सो छुट्टी मना के, और अब देखते हैं, अभी काम शुरू करेंगे. थैंक यू सो मच. थैंक यू. See, my association I think with pageants is goes way long, from the time I won the Miss India pageant. And of course, Dr. Khushi Thakkar and Guru Bhai Thakkar invited me and they asked me to judge the pageant. And for me, one of these pageants is where I started from, in Pune. It could be a stepping stone to the next Miss India or Mr. India, Miss World, Mr. World. So. Yeah, it could be the next. I mean, it could be. This is the platform. It's a great platform. So, of course, it's a pleasure to be associated. Jee, bilkul achha nahi lagta mujhe judge karna, because it's a very difficult thing to be judging some people. But I think since I have a little bit of experience, I think, and if it helps them, why not? Okay, kitna challenging hota hai, bahut sare contestants mein se kisi ek ko chunna, kisi ek ko better kehna, kitna difficult hota hai? Bahut difficult hota hai, because everybody's idea of intelligence and perfect beauty and is varies. In fact, bahut baar hota hai jab audience, families and contestants are satisfied nahi hote, they're not very convinced with whatever decision the judges come up with eventually, but I mean, you have to judge. Okay, मुझे after AIR people want to see you again on the screen. क्या आने वाला है इसके अलावा? इसके अलावा? Short film के बारे में आप अगर कुछ बता सकते हो, Short film के बारे में ज़्यादा नहीं बता सकती. Yes, I'm working on 2 short films, but that will be announced by the production house. And I'm dubbing for a film that will release in October. It's a rom-com.
And yeah, so that's, so before this year ends, I'll have another release. ये नॉर्मली हम तो हर बार से मिस और मिसेस को टारगेट करते हैं, बट दिस इज़ अ ग्रेट इनिशिएटिव बाय अस दैट स्पेसिफिकली टारगेटेड फॉर टीन्स, बिकॉज टीनेजर्स नॉर्मली आप देखेंगे तो बुक्स के में अंदर ही बंधे रहते हैं, तो वी वॉन्टेड देम टू कम आउट फ्रॉम द बुक वॉर्म्स एंड बी इन फेस द वर्ल्ड एंड बी वॉट दे आर. सो यहाँ पर आज आप देखेंगे कि बहुत सारे बच्चे दे आर रियली कमिंग आउट विद देयर टैलेंट, सम ऑफ देम, उनको तो आज पता चला कि कितना हिडन टैलेंट उनमें है. We did auditions in many different places, like बड़ौदा में किया, गुजरात में किया, पूना में किया, महाराष्ट्र के अलग अलग लेवल पे किया, और उसमें से कुछ लोगों को चुन के हमने सामने पेश किया. अभी पूजा जी के हाथ में वो कैसे किसको चुनती है. ओके, कितने कंटेस्टेंट होने वाले हैं? देर वेर ऑलमोस्ट 22, उसमें से 10 को आज ही निकाल दिया. मतलब पूजा जी के सामने खड़ा करना है तो सोच समझ के खड़ा करना. पूजा जी, क्योंकि आप भी मिसिंग एयर एक्चुअली में, तो जी जब आप इस प्लेटफॉर्म पर आते हैं आपकी जो जर्नी रही, कैसी भी याद आती है सारे मौके पर, कितना मेमोरेबल होता है आपके? बहुत ज़्यादा याद आती है, दैट्स वाई इसीलिए मैं ऐसी पैजेंट से जुड़ती हूँ, क्योंकि ऐसे ही एक छोटे से स्तर पर होने वाला पैजेंट जो पूना में होता है, आई गॉट माई इंकरेजमेंट एंड फर्स्ट स्टेप्स फ्रॉम देयर. तो इसीलिए मैंने कहा कि क्या पता मतलब ये पैजेंट भी आफ्टर फ्यू ईयर्स और इन अ फ्यू ईयर्स वी सी मिस इंडिया कमिंग फ्रॉम हियर. इन दी एंड वी हैव ऑलवेज सीन हर, अगर आप इनका हिस्ट्री, बिकॉज आई हैव कवर्ड इन द मैगजीन एंड अगेन शी इज गोना बी ऑन द कवर, सो इट्स लाइक वी हैव सीन हर द स्ट्रगल व्हाट शी हैज गॉन थ्रू, बिकॉज इट्स नॉट इजी टू गेट इन क्राउन, वन क्राउन 100 million विशेस, सो इट्स लाइक शी हैज अचीव्ड इट आफ्टर द हार्ड वर्क एंड द डेडिकेशन टुवर्ड्स. यस ऑफ कोर्स शी डिजर्व्स. थैंक यू बट इफ पीपल लाइक देम would not have been there, I wouldn't have got my platform. So it's thanks to people like these that people like us get a platform and we grow. So it's thank you to them. And people like you also are beautiful there. You know, make us ki hum banaye karke. Thank you. Main kare jo aap puchne wale contestant se jo unko aap stuck kar sakte. Nahi I'm a very lenient judge. वो पहले ही कंटेस्टेंट्स जो रैंप पर होते हैं, इट्स द फर्स्ट टाइम, दे रियली यंग, दे टीन्स, टीनेजर्स, इनको यू नो प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी नहीं मिली है. सो आई विल ऑफ कोर्स बी एक्सट्रीमली लीनियंट टू देम, बिकॉज आई नो कि दिल कैसे धक धक होता है, हाउ नर्वस वन गेट्स, ओनली आई नो, आई हैव बीन ऑन दैट साइड. सो आई नो फैशन से जुड़ा हुआ इवेंट है और आप भी काफी स्टाइलिश लग रहे हैं, आपके स्टाइल इसका क्या राज है? बेगम जिसको नहीं है कोई गम, वो एकदम स्टाइलिश है. नहीं बस सर, बेगम ड्रेस डिज़ाइन करती हूँ. टाइम आपके आई लव व्हाट आई एम वेयरिंग, इट्स इट इज अ गाउन बट आई थिंक इट्स वेरी वेस्टर्न, बिकॉज ओके आई थिंक मैंने इसकी एक पिक्चर देखी थी, इट्स डिज़ाइन बाय अ वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइंड, हिज नेम इज़ आसिफ मर्चेंट, एंड मुझे अच्छा लगा हाउ इट्स इन, आई मीन इट्स वेस्टर्न एंड सेक्सी एंड स्टिल डेलिकेट एंड फेमिनिन, सो आई चोज टू वेयर इट. ऊपर शायद पर्स नहीं है, पर्स में ले लूं? या पैसा भी लीजिए. एंड द परफेक्ट मिस एंड टीन इंडिया जो हम कर रहे हैं, मिस एंड मिस टीन, उसका जो कलर है दैट इज ऑल्सो पर्पल. Oh, so this goes with the cup. Ta-da! Ta-da! We're already in sync. पूजा, अगर आपके अगर स्टाइल की बात करें, आप किस तरीके के स्टाइल स्टेटमेंट को फॉलो करती हैं, आप उसको फॉलो करते हैं? मैं किसी को फॉलो नहीं करती, लेकिन मैं काफ़ी लोगों को एडमायर ज़रूर करती हूँ. आई रियली लाइक हाउ कंगना, करीना, आलिया कैरी ऑफ व्हाट दे वेयरिंग, प्रियंका एंड शिल्पा ऑफकोर्स. आई थिंक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, मोर देन फॉलोइंग फैशन और ट्रेंड, इट्स इंपॉर्टेंट टू फॉलो फिटनेस, बिकॉज वंस यूर फिट तो आप जो पहने वो अच्छा ही लगता है, यू कैरी ऑफ कैरी इट ऑफ रियली कॉन्फिडेंटली. एंड मैं पर्सनली आई बिलीव इन जस्ट वेयरिंग व्हाटएवर आई फील लाइक एंड आई एम कंफर्टेबल इन. वो मैं अंदर जाके उनको दूंगी, क्योंकि ये मेरे कंटेस्टेंट्स नहीं है, ना ही व्यूअर्स है, कंटेस्टेंट्स आर इनसाइड, जो आई गो देम एंड गिव देम अ नाइस एंड मोटिवेटिंग पेप टॉक. थैंक यू. एक एक कर